गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर प्रदीप। जैसे कि पिछले वीडियो में आपको बताया था कि खांसी की आवाज़ को सुनकर कैसे हम होम्योपैथिक मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और खांसी की आवाज़ को सुनकर ही उन्हें होम्योपैथिक मेडिसिन देकर कैसे ठीक किया जा सकता है। आज उसी कड़ी में मैं आपको आगे कुछ और खांसी के प्रकार बताऊंगा कि खांसी की आवाज़ को सुनकर कैसे हम होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं, उसे ठीक किया जा सकता है। तो आज की वीडियो में पहली खांसी का प्रकार है जिसमें खांसी एक के बाद एक बहुत रैपिडली फॉर्म में आती है, बहुत तेज़ी से आती है। तो इस प्रकार की खांसी के लिए हम मेडिसिन देते हैं कोरेलियम रुब्रम, CORALLIUM, कोरेलियम रुब्रम, RUBRUM। तो इस प्रकार की खांसी कैसी होती है, कोरेलियम रुब्रम की खांसी कैसी होती है वो मैं बताऊंगा, सुनेंगे इसे इस प्रकार से। फिर से तो इस प्रकार की खांसी जिसमें एक खांसी के बाद खांसी की फ्रिक्वेंसी इतनी तेज़ी से आती है कि पेशेंट को एक ही सांस में बहुत सारी खांसी आ जाती है। इस प्रकार की खांसी के लिए मेडिसिन है कोरेलियम रुब्रम। और इसी प्रकार की खांसी के लिए एक दूसरी मेडिसिन भी होम्योपैथी में आती है, नाम है ड्रोसेरा, DROSERA, ड्रोसेरा। तो ड्रोसेरा की खांसी भी कोरेलियम रुब्रम की खांसी की तरह से होती है, लेकिन इन दोनों मेडिसिन में अंतर यह है कि ड्रोसेरा की खांसी जो है वो हमेशा लेटने पे ज़्यादा आती है। जैसे ही पेशेंट लेटेगा वैसे ही उसे खांसी आनी शुरू होगी और उसको बैठने से आराम मिलेगा। तो वो जैसे ही लेटेगा वैसे ही खांसी आएगी तो वो तुरंत बैठ जाएगा ताकि उसकी खांसी को थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिले। ड्रोसेरा की खांसी भी ऐसी होगी। अब लेकिन ये खांसी जो है लेटने से बढ़ जाएगी और जैसे ही बैठेगा तो उसकी इस तरह की खांसी में रिलैक्स मिलेगा। तो इस प्रकार की खांसी में जिसमें एक ही सांस में कई तरह की खांसी आ जाए, कई बार खांसी आ जाए, तो इस तरह की खांसी के लिए हम देंगे कोरेलियम रुब्रम एक मेडिसिन और दूसरी मेडिसिन ड्रोसेरा। तो नेक्स्ट प्रकार की खांसी जो मैं आपको बताऊंगा वह है बार्किंग कफ। इसमें बार्किंग जैसे कि नाम से पहचाना जाएगा कि भौंकने जैसी खांसी, इसमें कुत्ते के भौंकने जैसी खांसी आती है। तो इस प्रकार की खांसी को हम सुनेंगे। खांसी कैसे होगी, ऐसे। तो इस प्रकार की खांसी के लिए जिसमें कुत्ते के भौंकने जैसी खांसी आए, गले में एक टिकलिंग सेंसेशन होती है और खांसी की इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है, ऐसे लगता है कि जैसे इसी वजह से इस खांसी का नाम बार्किंग कफ रखा गया है, क्योंकि इसमें कुत्ते के भौंकने जैसी खांसी आती है। तो इस खांसी के लिए दो तरह की मेडिसिन है हमारे पास में होम्योपैथी में। एक है हिपर सल्फ्यूरिकम और दूसरी है संबुकस नाइग्रा। हिपर सल्फ्यूरिकम HEPARSULPHURICUM, हिपर सल्फ्यूरिकम। और दूसरे प्रकार की मेडिसिन है बार्किंग कफ के लिए, वह है संबुकस नाइग्रा, SUMBUCUSNIGRA। अब इन दोनों मेडिसिन में कैसे हम डिफरेंस करेंगे कि किस पेशेंट को हिपर सल्फ देनी है और किस पेशेंट को संबुकस नाइग्रा देनी है, ये देखेंगे। अगर पेशेंट आपके पास में आए बार्किंग कफ को लेकर, कैसी खांसी, कुत्ते के भौंकने वाली खांसी, जैसे तो इस प्रकार की खांसी लेकर अगर पेशेंट आता है और वो पेशेंट अगर ठंड के प्रति बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, उसको ठंड बहुत ज़्यादा लगती है, जाहिर सी बात है अगर ठंड ज़्यादा लगेगी तो इस तरह का पेशेंट जो है बहुत सारे गर्म कपड़े पहन के आएगा, अपने गले के चारों तरफ लपेट के आएगा, टोपी पहन के आएगा, वूलन स्वेटर पहन के आएगा। तो इस प्रकार की खांसी के लिए हम उसे देंगे हिपर सल्फ्यूरिकम। जबकि बार्किंग कफ में जो दूसरी मेडिसिन देते हैं संबुकस नाइग्रा, तो संबुकस नाइग्रा का पेशेंट जो होता है उसमें खांसी के साथ में स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है। संबुकस नाइग्रा में स्वेटिंग एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है। स्वेटिंग मतलब पसीना आना। खांसी के साथ में उसके चेहरे में आपको बहुत ज़्यादा पसीना दिखाई देगा। अगर बार्किंग कफ, कुत्ते के भौंकने जैसी खांसी हो और उसके साथ में पसीना बहुत ज़्यादा हो, तो उसे हम देंगे संबुकस नाइग्रा
अगर कुत्ते के भौंकने जैसी खांसी हो और उसके साथ में पेशेंट को ठंड बहुत ज़्यादा लगे, वो ठंड के प्रति सेंसिटिव हो और गर्म कपड़े पहने हुए हो, तो इस प्रकार के पेशेंट को हम देंगे हिपर सल्फ्यूरिकम। तो नेक्स्ट प्रकार की खांसी है जिसमें बलगम बिल्कुल नहीं होता है, बलगम या मॉइस्चर इसका सर्वथा अभाव होता है गले में। तो इस प्रकार की खांसी जब ऐसी खांसी जनरली बूढ़े लोगों को ज़्यादातर सुनाई देती है, लेकिन किसी भी एज में भी हो सकती है और बूढ़े लोगों में यह खांसी ज़्यादा ही सुनाई देती है क्योंकि इसमें बलगम नहीं होता है, मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होता है। तो इस प्रकार की खांसी जब इस प्रकार का पेशेंट जो है खांसेगा तो उसमें खांसी की आवाज़ में सिर्फ एक व्हीज साउंड आएगी, व्हीजिंग साउंड। कैसे? ऐसे कफ, बलगम बिल्कुल एब्सेंट रहेगा, मॉइस्चर बिल्कुल एब्सेंट रहेगा, खांसी बिल्कुल ड्राई होगी, केवल व्हीजिंग साउंड आएगी। तो इस प्रकार की खांसी के लिए हम देंगे स्पोंजिया टोस्टा, स्पोंजिया SPONGIA। तो स्पोंजिया की खांसी कैसी होगी? इसमें बलगम बिल्कुल नहीं होगा, फिर से सुनेंगे, केवल व्हीजिंग साउंड आएगी इस प्रकार से। या फिर ऐसे तो इस प्रकार की खांसी हो तो इस प्रकार की खांसी के लिए हम देंगे स्पोंजिया टोस्टा। अब नेक्स्ट प्रकार की खांसी है जिसमें खांसी का एंड होता है सांस फूलने के साथ में, खांसी आएगी और उसके साथ सांस फूलेगी। ऐसी खांसी जो आपको सांस की समस्या पैदा कर दे, तो सांस फूलने लगे, तो इस प्रकार की खांसी के लिए हम देते हैं केसिया सोफेगा। खांसी होगी इस प्रकार से। खांसी आई, उसके बाद सांस फूलेगी, सांस फूलने में दिक्कत होगी, अस्थमेटिक अटैक्स टाइप का हमको लगेगा। फिर से सुनेंगे। तो इस प्रकार की खांसी के लिए है केसिया सोफेगा, जिसमें खांसी के बाद में पेशेंट को एस्थमेटिक अटैक आता है। स्पेलिंग सुनेंगे केसिया सोफेगा की, CASSIASOPHE आगे, केसिया सोफेगा। तो इस प्रकार की खांसी जो कि जिसमें सांस फूले, इस प्रकार की खांसी के लिए हम देते हैं केसिया सोफेगा। अब नेक्स्ट प्रकार की खांसी है जो कि लास्ट खांसी मैं बता रहा हूँ, लास्ट प्रकार की खांसी है। यह खांसी है जिसमें बलगम जो होता है या म्यूकस जो होता है वो हमारी नाक में, पेशेंट की नाक में भरा हुआ होता है। तो उसके लिए क्या होता है, उस बलगम को निकालने के लिए ये बलगम जो होता है जनरली नाक के इधर हिस्से पे अंदर की तरफ से यहाँ पे भरा हुआ होता है। तो पेशेंट मरीज जो है उसको खींचेगा, पहले अंदर खींचता है और उसके बाद खांसी के द्वारा उस बलगम को बाहर निकाल देता है। तो इस प्रकार की खांसी आप सुनेंगे, इस प्रकार की खांसी के टाइप को ऐसे। खांसी जो बलगम है, पेशेंट पहले नाक से अंदर को खींचेगा, पोस्टीरियर नेजल रीजन की तरफ को, नाक के पिछली तरफ को। जब बलगम जो है नाक से खींचते खींचते पीछे जाता है, वो गले में जब पहुंच जाता है तो वहाँ से वो उसको खकार के या खांसी से उस बलगम को बाहर निकाल देता है, उससे थोड़ा सा उसको आराम मिलता है। तो इस प्रकार की खांसी के लिए हम देते हैं स्टिक्टा पल्मोनेरिया। स्पेलिंग सुनेंगे STICTA, स्टिक्टा पल्मोनेरिया, PULMONARIA, स्टिक्टा पल्मोनेरिया। खांसी का प्रकार देखेंगे, फिर से सुनेंगे कि स्टिक्टा पल्मोनेरिया की खांसी में क्या होता है, बलगम जो है नाक में फंसा हुआ होता है या जो म्यूकस होता है नाक में जमा हुआ होता है। तो पेशेंट उसको पहले अंदर की तरफ को खींचेगा। जब वो बलगम जो है आप मरीज के बिल्कुल गले में डिपिंग नीचे की तरफ को जब आ जाता है, तो वहाँ से वो बलगम खांसी से या लोकल लैंग्वेज में खकारने से उसको बाहर निकाल देगा इस तरीके से।
तो इस प्रकार की खांसी के लिए हम देते हैं स्टिक्टा पल्मोनरिया, STICTAPULMONARIA, स्टिक्टा पल्मोनरिया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। मैंने आपको खांसी के कुछ प्रकार बताए, पहले वीडियो में भी, इस वीडियो में भी। तो इस प्रकार की खांसी आप सुन सकते हैं, उनको समझ सकते हैं और खांसी की आवाज़ को सुनकर होम्योपैथी दवाइयाँ दे सकते हैं और इन होम्योपैथी दवाइयों के द्वारा उनकी खांसी को जड़ से ठीक किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और यदि आपको मुझसे कोई बात करनी हो कमेंट्स पे, यूट्यूब के कमेंट्स पे आप मेरे से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। जहाँ तक संभव हो सकेगा मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। और यदि सीधे मुझसे बात करनी है तो आप कॉल फॉर मी ऐप में अपने फ़ोन पे कॉल फॉर मी ऐप डाउनलोड करके उससे भी मुझे बात कर सकते हैं, डॉक्टर प्रदीप पांडे सर्च करके। थैंक यू फ्रेंड्स एंड बाय बाय।